प्रधानमंत्री आएंगे

सीएजी बचा था आज सीएजी के भी ताबूत में कील ठोकने का काम इस सरकार ने कर दिया कि हमें इस देश में लोकतंत्र बचाना है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ किसान विरोधी मजदूर विरोधी नौजवान विरोधी पार्टी के खिलाफ सब की, की जनता सिर्फ वक्त का इंतजार करती है मोदी जी आपका वक्त पूरा हो गया है हालात से सहमे हुए लोगों को बता दो के हालात गुजर जाते हैं ठेरा नहीं करते और जागी हुई कौमो के दिलावर हक छीन लिया करते हैं मांगा नहीं करते आज हम लोग यहाँ पर इकट्ठा हैं किस लिए इकट्ठा है इस देश का संविधान बचेगा कि नहीं बचेगा इस देश में लोकतंत्र बचेगा कि नहीं बचेगा इस देश में जो संवैधानिक संस्थाएं हैं वो बचेंगी कि नहीं बचेंगी इस देश में नौजवानों को रोजगार मिलेगा कि नहीं मिलेगा इस देश के किसानों को सही जिंदगी जीने का अवसर मिलेगा कि नहीं मिलेगा इन सवालों को लेकर के आज हम यहां इकट्ठा हुए हैं मैं कहना चाहता हूं एक एक करके इस देश की सभी संवैधानिक संस्थानों को बर्बाद करने का काम इस देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में किया गया है सीबीआई हो आरबीआई हो सीएजी बचा था आज सीएजी के भी ताबूत में किल ठोकने का काम इस सरकार ने कर दिया है अरे कहा ले जा रहे हो आप देश को आप कहते हो पिछले सत्तर साल में कुछ हुआ ही नहीं जैसा कि पिछले पांच साल में आकर के आपने अलादीन का दिया जलाया और सब कुछ आपने किया प्रधानमंत्री बनते ही एक हफ्ते के अंदर जाकर के बेंगलोर में इसरो के हेडक्वार्टर में बैठ करके साइंटिस्ट के बीच में आप फोटो खिंचवाते हो अंतरिक्ष में जब हमारे यान जाते हैं देश की जनता को इतना मूर्ख मत समझिए पंडित जवाहरलाल नेहरू से लेकर के लाल बहादुर शास्त्री से लेकर के श्रीमती इंदिरा गांधी से लेकर के अटल बिहारी वाजपेयी से लेकर के देवेगौड़ा जी तक डॉक्टर मनमोहन सिंह जी तक सभी प्रधानमंत्रियों ने इस देश के लिए कुछ ना कुछ किया है जो बुनियाद महात्मा गांधी ने इस दे की सपना देखा था जो बुनियाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसको मॉडर्न इंडिया बनाने की डाली थी उसको आगे बढ़ाने का काम सबने किया मैं कहता हूं आप अपने लोगों को भी भूल जाते हैं मैं बहुत छोटा व्यक्ति लेकिन मैं कहना चाहता हूं आदरणीय प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री आएंगे प्रधानमंत्री जाएंगे लेकिन प्रधानमंत्री का पद प्रधानमंत्री का इंस्टीट्यूशन हमेशा से बरकरार रहेगा कृपया UH! करके हाथ जोड़ करके मैं विनती करता हूं उस पद की गरिमा को आप बरकरार रखने का काम कीजिए आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी तेईस पार्टी की कोलिशन सरकार चला रहे थे तेईस पार्टियों की गठबंधन की सरकार आदरणीय वाजपेयी जी चला रहे थे क्या वो सरकार छह साल तक महामिलावटी सरकार थी मैं कहता हूं आप अच्छी तुकबंदी करते हैं हिंदी में आप अच्छा लच्छेदार भाषण दे सकते हैं आप अच्छी जुमलेबाजी कर रहे हैं पिछले पांच साल से लेकिन मेरा यह विश्वास है और मैं हमेशा कहता हूं वी आर द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी इन वर्ल्ड वी आर वन ऑफ द यंगेस्ट डेमोक्रेसी इन द वर्ल्ड बट वी आर द मोस्ट मेच्योर डेमोक्रेसी इन वर्ल्ड जब जब लोकतंत्र पर खतरा आया है किसी ने इस देश की जनता को यह समझा है कि मैं जैसे चाहूं ऐसे चला लू कुछ नहीं होगा जनता सिर्फ इंतजार करती है गांव में खेतों में खलियानों में काम करने वाला जो आम आदमी है जो किसान है जो रेडी लगाने वाला ठेला लगाने वाला रिक्शा चलाने वाला इंसान है वो लोकतंत्र को बहुत अच्छी तरीके से समझता है हमारे साथ बहुत दुनिया के बहुत देश आजाद हुए लेकिन हम इसीलिए कहते हैं कि मोस्ट मेच्योर डेमोक्रेसी कि इस देश की जनता सिर्फ वक्त का इंतजार करती है मोदी जी आपका वक्त पूरा हो गया है ये जो यहां नेता बैठे हैं ये जो गठबंधन के लोग बैठे हैं ये लोग मिलकर के आपके आशीर्वाद से इस देश में एक आम आदमी के हक की लड़ाई लड़ने वाली किसानों के हक की लड़ाई लड़ने वाली सरकार लाने का, का काम करेंगे मैं एक मिनट में अपनी बात खत्म करता हूं एक सवाल और बार बार आर और भाजपा वाले कहते हैं कि साहब हमारे पास तो मोदी है आपके पास कौन है मैं कहना चाहता हूं आप देश के संविधान में विश्वास नहीं रखते क्या बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और उनके साथियों ने जो हमारे देश को संविधान दिया उसमें यकीन नहीं रखते क्या हम जानते हैं कि आप मनुस्मृति लाना चाहते हैं अंबेडकर स्मृति हटा करके इसलिए आप ऐसी बात करते हैं हमारे यहां अमेरिकन सिस्टम नहीं है प्रेसिडेंशियल सिस्टम नहीं है जहां पर दो के बीच चुनाव होगा यहां पर देश की जनता लोकसभा के उम्मीदवार चुनती है लोकसभा के सदस्य चुनती है और लोकसभा अपना नेता चुनती है यहां पर मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी है यहां पर जो है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है उसमें नेता नहीं नीति चाहिए नीति चाहिए और यह मंच पर बैठे हुए नेता उस नीति के लिए कार्यक्रम बना रहे हैं कि ऑल्टरनेट नीति ऐसी होगी जो इस देश के किसानों के इस देश के नौजवानों के हक की लड़ाई लड़ेगी मैं इन्हीं बातों के साथ और एक बात और कहता हूं यह संभव नहीं कि हर राज्य में सभी पार्टी पॉलिटिकल पार्टी को जगह मिल जाए चुनाव में यह लोकतंत्र की खूबसूरती है कि हम लोग चुनाव में लड़के आएंगे जितना संभव होगा कोशिश करेंगे आखिर तक लेकिन जिन राज्यों में अलायंस नहीं भी हो पाएगा उसके बाद चुनाव के बाद सब इकट्ठा होकर के बैठेंगे और अपना नेता चुनेंगे इस देश में सरकार बनाएंगे और मैं कहता हूं कि जो थोड़े बहुत मतभेद हैं उनको हमें बुलाना है हमारी लड़ाई एक है कि हमें इस देश में लोकतंत्र बचाना है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ किसान विरोधी मजदूर विरोधी नौजवान विरोधी पार्टी के खिलाफ सब लोगों को इकट्ठा होकर के मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपनी बात खत्म करता हूं कि हालात से सहमे हुए लोगों को बता दो हालात से सहमे हुए लोगों को बता दो कि हालात गुजर जाते हैं ठहरा नहीं करते और जागी हुई कौमों के दिलावर हक छीन लिया करते हैं मांगा नहीं करते जय हिंद जय भारत खुदा